देखेंगे जहाँ साइलेज बेल बन रही है वहाँ बंदा हाथ में कोई फंदर या छुरी लेके खड़ा होता था, उसको खुद काटना पड़ता था, वो सिस्टम इतना ज्यादा एफिशिएंट नहीं था। चाइना के एक बेसिक साइलेज बेलर और जापान मशीनरी के एसएस हाइब्रिड साइलेज बेलर के अंदर क्या क्या फर्क है मैं चंद मिनट की वीडियो के अंदर आपके साथ मुकम्मल बताने जा रहा हूं। अगर आप इस सिस्टम की मैं आपको बात करूं तो ये वही निजाम है जो आपके 500 केजी वाली बेल या 1000 केजी बेल जो यूरोपियन बेलर के अंदर कटिंग का निजाम होता है, हमने एग्जैक्टली वही वाला निजाम इसके अंदर दिया जिससे कस्टमर की ये प्रॉब्लम भी हल हो गई। कस्टमर को देखें कि किस हद तक हमने छोटे छोटे चेंजेस को किया। मैं अब आपको 9वां चेंज बताने जा रहा हूं, जितना ज्यादा अहम नहीं है लेकिन हमने इसको इस प्रॉब्लम को भी दूर किया। इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो एक जैक लगा दिया। इस जैक का काम ये होगा कि ये आपके आखिरी टर्न तक, जो आपकी ये रैपिंग शीट का आखिरी टर्न है, उस तक ये आपकी बेल के ऊपर इसकी जो स्ट्रेंथ होगी, जो इसकी खिंच होगी, वो इसके ऊपर कायम रहेगी ताकि आपको यहाँ बंदा ना खड़ा करना पड़े, उसको हाथ ना रखने पड़े। तो हमने इसके अंदर अगर आप ये देखेंगे तो एक न्यूमेटिक सिलेंडर दे दिया जो कंट्रोल हो रहा है एयर के साथ, जो इसको एक ताकत के अंदर मजबूती से दबा के रखेगा ताकि जितनी जरूरत है ये उतना ही खुले और ज्यादा ना खुले। तो आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे बात कर सकते हैं, इसको खरीद सकते हैं।